ਮਾਲਕਾ ਯਾਰ ਗਰੀਬ ਦਾ ਕੀ ਜੀਣਾ ਮਹਿੰਗਾਈ ਨੇ ਤੇ ਲੱਖ ਤੋੜ ਦਿੱਤਾ ਯਾਰ कमाल हो गई भाई जेड़ा बंदा मुंह ते गल ही कर सकता इत्थे आके लिख जांदा यार अपनी बातों में लगे मुझे देख ही नहीं रहे तुम वक्तो क्या किस बात का शोर मचाया हुआ है भाई पीछे तो की हो गया भाई साहब अरे बरहना इंसान को देखने शरण मना है ओ मौलवी साहब बरहना नहीं है उसने कच्चा पाया हुआ है कच्चा पहना हुआ है बाकी तो सारा नंगा है ना मौलवी साहब नंगा नहीं है अरे इसी को नंगा कहते और किसे कहते हैं नंगा नंगे मोमन मैं शौक नाल नंगा नहीं होया इतने मैंने चार नंगे किए क्या उलट जमाना आ गया बजाय इसके कि हम चोरों को नंगा करें चोर हमें नंगा कर रहे अरे कपक्त मुझे गुनाहगार करेगा नंगे इंसान को देखना गुनाह होता है बरहना इंसान अब मौली साहब अल्लाह की कसम में मैं नंगा नहीं है तको तो अरे यही नंगा होता और क्या नंगा होता है तुम्हें समझ नहीं आया तको मैं नंगा नहीं मैं समझा रही हूँ मुझे देखो यार क्यों सब क्यों नहीं समझ आ रही मौली साहब यार मौली साहब नंगा नहीं है तेरे ने ना ने कीता ऐसा जादू सलाम जी वालेकुम खैर है बड़ा रौला शौला पाया हुआ जे और रौला कादा यार ओ कोई पा भी दे दे कपड़े लेके नस गया ओए तू मेरा मजाक उड़ा रहे मैं तेरा मजाक नहीं उड़ा रहा तामीद तो फिर ये जसन वाली कड़ी गल है मैं ते इस गल ते हंस रहा कि यार ये चोर कौन है जेड़ा सारे माशरे वाले नु नंगा कर रहे है अरे तुम्हारे साथ ऐसा हो ना तो फिर तुम्हें पता चले साडे नाल इंज नहीं हो सकदा मौलवी साहब क्यों ओए असी ते कमेटी दे नलके थल्ले नाले आ ते ओत्थे ही कपड़े बदल लेने आ साडे कपड़े ते कोई नहीं लाके जांदा ओए ते तुम्हारा बदबू दार लिबास कौन लेके जाएगा ते फिर साडा लिबास केड़ी बदलेगा मौलवी साहब ओ मौलवी साहब इस दिया गल्ला छड्डो ओ इस मसले दा हल सोचो मियां पहले एक सुना देवा अरे चल तुम क्या सुना दोगे हैं ना मैं झाड़ू दे सकना वोट ठका ठक
ਪਾ ਸਕਦਾ ਸਲਾਹ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਓਏ ਦੇ ਦੇ ਸਲਾਹ ਤੂੰ ਦੇ ਦੇ ਤੇ ਕੰਡ ਕਹਿੰਦਾ ਦੇ ਸਲਾਹ ਤੂੰ ਓਏ ਮੇਰੀ ਇਹ ਸਲਾਹ ਵੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਹਿਰਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਓ ਸਿਆਣਿਆ ਪਹਿਰਾ ਰਾਤ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਚੋਰ ਦਿਨ ਦਿਹਾੜੀ ਚੋਰੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਓ ਮੇਰੀ ਦੁਕਾਨ ਦੇ ਸੱਤਿਆ ਨਾਸ ਹੋ ਗਿਆ ਯਾਰ ਓ ਹਰ ਵਾਰੀ ਨਵਾਂ ਟੱਕ ਲਾ ਜਾਂਦਾ ਯਾਰ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਦੁਕਾਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਖਤਮ ਸ਼ਤਮ ਕਰਾ ਨਾ ਹਾਂ ਹਾਂ ਇਹ ਬੜਾ ਸਮਝਦਾ ਓ ਓ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ अरे मिया तुम सोचो मेरी तो नमाज का वक्त और अच्छा मिया खुदा नमाज का वक्त पीछे हटो ਕਮਕ ਮੈਂ ਵਜ਼ੂ ਕੀਤਾ ਵਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਮਲਾਣ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਵਜ਼ੂ ਟੁੱਟ ਜਾਏਗਾ ਅਰੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਗੰਦਗੀ ਉਠਾਤੇ ਫਿਰਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਲਿਆਂਦੀ ਹੈ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਗੰਦਗੀ ਉਠਾਏ ਫਿਰਦਾ ਅਰੇ ਹੈ ਤਾਂ ਗੰਦਗੀ ਨਾ ਕਾਲੀ ਚ ਤੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਗੰਦਗੀ ਨਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਅਰੇ ਤੂੰ ਵਕਤ ਮੁਝੇ ਨਮਾਜ਼ ਤੇ ਦੇਰ ਕਰਾਏਗਾ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਪੈ ਰਹਿਣਾ ਅੱਛਾ ਮੀਆਂ ਮੈਂ ਜਾ ਰਹਾ ਹਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਮੁਝੇ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਦੂਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਠਹਿਰੋ ਤੁਸੀਂ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਸੋਚੀਏ ਅਰੇ ਮੇਰਾ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਵਕਤ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੁਮ ਸੋਚੋ ਉਹ ਕਿਸੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਓਏ ਸਾਨੀ ਕੁਝ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਤੂੰ ਤੇ ਕਰਨਾ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਤੇਰੀ ਦੁਕਾਨਦਾਰੀ ਜੇ ਖਰਾਬ ਹੋਣ ਡਈ ਹੈ ਤੂੰ ਤੇ ਮੂੰਹ ਬੰਦ ਕਰ ਤੇ ਨਾਲੇ ਇਹ ਦੁਕਾਨ ਵਾਲੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਤੂੰ ਤੇਰੀ ਦੁਕਾਨ ਵਿੱਚ ਹੈ ਹੀ ਕੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਣਾ ਤੇਰੀ ਦੁਕਾਨ ਵਿੱਚ ਵੇਖੋ ਨਾ ਇਹਦੀ ਦੁਕਾਨ ਵਿੱਚ ਹੈ ਹੀ ਕੀ ਨਿਰੇ ਵਾਲੀ ਵਾਲ ਟੀਬੀ ਟੀਬੀ ਓ ਹੈਲੋ ਓ ਭਾਈ ਓ ਸਾਈਓ ਓ ਕਾਲੀ ਮਾਤਾ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਲੜਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰਾ ਮਸਲੇ ਦਾ ਹਾਲ ਸੋਚੋ ਯਾਰ ਯਾਰ ਇਹਦਾ ਸੋਚੋ ਯਾਰ ਅਜੀਬ ਨੰਗਾ ਜੇ ਖਲੋਤਾ ਮਹੱਲੇ ਵਾਲੇ ਔਰਤਾਂ ਵੀ ਲੰਘਦੀਆਂ ਤੇ ਯਾਰ ਅਜੀਬ ਗੱਲ ਹੈ ਯਾਰ ਸੋਚੋ ਕੁਛ ਯਾਰ ਸੋਚਣਾ ਕੀ ਹੈ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦੁਕਾਨ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਪਏ ਨੇ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਲਿਆ ਜਾਣਾ ਵਾ ਯਾਰ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਹਾਂ ਯਾਰ ਲਿਆ ਦੇ ਨੇ ਲਿਆ ਯਾਰ ਜਲਦੀ ਕਰ ਚੰਗੇ ਤੁਸੀਂ ਡਿਊਟੀ ਦੇ ਦੇ ਪਏ ਇੱਕ ਚੋਰ ਇਨ ਸ਼ਰੀਫ ਬੰਦੇ ਦਾ ਸਫਾਇਆ ਕਰ ਗਏ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਉਹ ਜਨਾਬ ਇੱਕ ਚੋਰ ਇਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਲੈ ਕੇ ਨਸ ਗਿਆ ਏ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲਾਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਓਏ ਫਿੜੇ ਮੂੰਹ ਬੱਟ ਫੁੱਟੂ ਨਾ ਬੈਠੇ ਬਕਵਾਸ ਬੰਦ ਕਰ ਹਾਂ ਇਧਰ ਆਣਾ ਮੈਂ ਤੇ ਕਰ ਸਾਂ ਤਫਤੀਸ਼ ਜੀ ਤਫਤੀਸ਼ ਆ ਦਰਬਿਆਨ ਚਾਹ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਚੋਰੀ ਪਏ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਸਮੇਤ ਨਾਓ ਲਾਓ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਦੋਂ ਕੱਪੜੇ ਚੋਰੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਦੋਸ਼ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਕਸੂਰ ਕਰ ਲਓ ਗੱਲ ਹੋਰ ਲਵੋ ਪੁਲਿਸ ਤੋਂ ਸਲਾਮਾ ਓਏ ਹਾਏ ਉਹ ਮਸ ਉਹਦੇ ਮਸਲੇ ਦਾ ਕੁਝ ਕਰ ਮਹੱਲੇ ਪੰਜਵੀਂ ਵਾਰ ਦਾ ਤੇ ਇਸ ਦੀ ਕੋਈ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ ਆ ਕੀ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਕੱਪੜੇ ਨੇ ਯਾਰ ਕੱਪੜੇ ਲਿਆ ਦੇਣਾ ਯਾਰ ਛੇਤੀ ਕਰ ਮਹਿਰਬਾਨੀ ਯਾਰ ਤੇ ਕੋਈ ਕੱਪੜੇ ਲਿਆ ਕੇ ਦੇ ਰਿਹਾ ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਅਜੀਬ ਜਿਹਾ ਨੰਗਾ ਨਹੀਂ ਖਲੋਤਾ ਉਹ ਫਟਾ ਮੂੰਹ ਤੇਰਾ ਵੈਸੇ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਤੇ ਨਾਲ ਭੇਜੋ ਮੈਨੂੰ ਘਰ ਛੱਡ ਆਵੇ ਉਹ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਆਉਣਾ ਘਰ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਕੱਪੜੇ ਚੋਰੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਇਥੋਂ ਉੱਡੂ ਇਹ ਕੱਪੜੇ ਲੈ ਲੈ ਕੇ ਆਪੇ ਜਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਲੈ ਆ ਫੜ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਯਾਰ ਵੈਸੇ ਤੂੰ ਬੜਾ ਫਿਟ ਇਨਸਾਨ ਹੈ ਹਰ ਵਾਰੀ ਕੰਮ ਆਉਂਦਾ ਕਾਲੀ ਮਾਤਾ ਕੋਈ ਹਾਲ ਨਹੀਂ ਜੀ ਸਾਡੇ ਮਾਸ਼ਰੇ ਦਾ ਕਸਮ ਨਾਲ ਕੋਈ ਹਾਲ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੌਣ ਹੈ ਚੋਰੀਆ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੇ ਮਾਸ਼ਰੇ ਨੂੰ ਨੰਗਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰੋ ਸਾਰੇ ਮੰਡੇ ਦੇ ਵਿੱਚ 100-100 ਰੁਪਇਆ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਮੈਂ ਚੋਰ ਨੂੰ ਐਂ ਕਰਕੇ ਫੜਕ ਸਾਂ ਐ ਲਓ ਯਾਨੀ ਕਿ ਅਸੀਂ 100-100 ਰੁਪਏ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਚੋਰ ਨੂੰ ਦੇ ਦਈਏ ਓਏ ਫਟਾ ਨੂੰ ਹਲਾ ਮੋੜਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਚੋਰ ਨੂੰ ਫਟੇ ਓ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਗੱਲ ਤੇ ਸੁਣੋ ਓ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਸਵੇਰੇ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਸੀ ਹੋਟਲ ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਅਖਬਾਰ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਸੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਿਹੜੀ ਖਬਰ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਤਾਂ ਦੱਸੋ ਨਾ ਓਏ ਹੋਏ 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 ਹੋਏ
ਓਏ ਉਸ ਚੋਰ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਇੱਕ ਵਜ਼ੀਰ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਚੋਰੀ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਲਾਓ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੇਖੋ ਦਸਨ ਕੌਣ ਡਿਆ। ਓ ਮਿੱਟੇ ਮੂੰਹ ਤੂੰ ਮੁੰਡੇ ਤੇ ਖਾਏਗਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਹੁਣ ਚੋਰ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋ ਗਏ ਨੇ? ਹੁਣ ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਕੋਲੋਂ ਹੀ ਮਜ਼ਬੂਤ ਸਨ। ਤੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਛਿੱਤਰ ਖਾਏਗਾ। ਆਏ ਆਏ ਚੋਰ ਦਾ ਕੁਝ ਸੋਚੋ, ਬਕ ਬਕ ਕਰਨ ਦੇ ਖੜੇ ਵੇ। ਚੋਰ ਦਾ ਸੋਚ ਪਕੜਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਹਾਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਚਲੋ ਆਓ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਚਲੋ ਚਲੋ ਜੀ, ਕੋਈ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ, ਕੋਈ ਸਲਾਹ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਕੋਈ ਮੱਲਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਦੇ ਆ। कपड़े आखिर तुम कितने कपड़े खरीदोगी? कैसी बात कर रहे हो? सोसाइटी में मूव करने के लिए हर फंक्शन में नया लिबास होना चाहिए। इंसानों की सोसाइटी इंसान देखती है या लिबास? लिबास। झूठ। सच और बड़ा सच। मैंने इस फंक्शन में आम से लिबास वाले लोगों के गिर अच्छे कपड़ों वाले को खुशामद करते देखा है। तुम नहीं समझोगे, हम हाई सोसाइटी में रहते हैं जहाँ जाहिर लिबास की बड़ी अहमियत है। कैसा लिबास जिसे पहनकर सब नंगे हो जाते हैं? अपना कोट ठीक करो, बेसली का लिबास भी इंसान का सोसाइटी में नंगा कर देता है। और बेलगाम सोसाइटी तरक्की के नाम पर तमाम सलीकों को नंगा कर देती है। तुम पहले क्या थे? डंग से शर्ट का इंतखाब नहीं करना आता था, और आज? आज मेरा आज मेरे माजी को खा गया। क्या था तुम्हारा माजी? रोशनियों की तरफ बढ़ो। रोशनियों से नफरत नहीं है मुझे, मगर जो रोशनियां मेरे जमीर को नंगा कर दे। बस फलसफा निकालने की कोई जरूरत नहीं है, फजूल बहस करते रहते हो। सच्चाई को बहस मत कहो। क्या बकवास कर रहे हो? तुम तो हर वक्त फजूल बकवास करते रहते हो। मिसेस सदीकी भी यही कह रही थी। कौन? मुझे साड़ी में आधी से ज्यादा नंगी। बस तुम तो इंसानों को नंगा देखने के माहिर हो, अपने जहन को लिबास पहनाओ। और तुम लोग स्टेटस के नाम पर और नंगे होते जाओ। क्यों बहस कर रही हो तुम? देखो ना, शॉपिंग करने भी जाना था, और शॉपिंग करने चले तो मैं एक बात सुनो। क्या? लिबास मेरी पसंद के होंगे। ओहो, तो पहले कौन से मेरी पसंद के होते? चले चलो। हजरा, एक जरूरी ऐलान सुनिए। इंतहाई दुख के साथ ऐलान किया जाता है कि कपड़े चोर आज मौलवी साहब का लिबास चोरी करके भाग गया है। इसलिए अहले मोहल्ला से दरखास्त है कि चोर पर नजर रखी जाए। शुक्रिया। यार कुछ सुनिया जे? यानी के उन मसला भी महफूज नहीं? दुहाई खुदा दे, ये चोर ने तो हद ही मुका दी है यार। यार तुसी ਮੈਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਸੋ, ਉਹ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਚ ਆਦਤ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਹੁਣ ਸੁਣਾਓ। ਦੇਖਿਆ ਨਾ ਉਹਨੇ ਕਿਸ ਨਾਲ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਟੱਕ ਲਾਇਆ। ਕੁਝ ਸੁਣਾ ਆਪਨੇ? ਜੀ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ, ਕੁਝ ਸੁਣਾ ਆਪਨੇ? ਕਿਆ? ਆਪ ਇਨ ਚੋਰੋਂ ਕੇ ਇਤਨੇ ਹੌਸਲੇ ਬੜ ਗਏ ਹੈ, ਇਨ੍ਹੋਂਨੇ ਮਜ਼ਹਬੀ ਰਹਿਨਮਾਓਂ ਕੋ ਵੀ ਨੰਗਾ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਆ। ਆਖਰਤ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ ਬਾਈ, क्यामत की निशानियां, क्यामत की। सही बात। मैं देखो वुजू के लिए अंदर गया हूँ, मैंने कहा चलो नहा भी लेता हूँ, मैंने कपड़े उतार के ऐसे लटकाए हैं, कम्बक छलावे की तरह आया है, कपड़े मैंने उठाए हैं, ये जा वो जा, मद्दूद कहीं का। मौलवी साहब का फिक्र ना करो, तुम्हारे लिबास को लुटामना अहले मोहल्ला का फर्ज है। बात लिबास के चले जाने की नहीं है बरकरदार, बात ये है कि अब एक चोर के हाथ में मजहबी लिबादा आ गया, वो लोगों को बरगला भी सकता है। मौलवी साहब तक समझ नहीं आई। अरे समझने की बात है ना, अब चोर मजहबी लिबादे में फिरेगा और लोगों को मजहब के नाम पर गुमराह भी करेगा। साहब जी ये तो बड़े फिक्र वाली गाल हो गई है, ये तो हाथ एक हथियार आ गया। यही तो मैं तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, अब उस पर तुम्हें कड़ी नजर रखने की जरूरत है, समझे? बिल्कुल सही, यानी उस चोर का पकड़ना और साड़े लिए बहुत जरूरी हो गया। मौलवी साहब तुसा फिकर ना करो, ई चोर ते हुण साडी नजर रासी। मौलवी साहब मेरे हाथ आले, मैं ओदी मुंह टिंड करांगा। सही गल है मौलवी साहब, ओ चोर दा कुछ करो, ओदा कोई उपाय करना चाहिए, चोरियां बहुत वध गईयां ने ओदियां। शाबाश, खाल देड़ दे उस कमबख्त की, खाल देड़ दे। मौलवी साहब ए जुत्ती वेखिए, ओ मार मार के उसका सिर नीवा कर जांगा। ए मुख रिटिया मौलवी साहब, मार मार के उंदे नक फेर समय। मौलवी साहब तुसी फिकर ना करो, मेरे ओ साने साडे नहीं रहानी चोरी की थी है,
ਇਸ ਲਈ ਸਾਡੇ ਉਹਦੇ ਹਜਾਮਤ ਵਾਜਬ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ, ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਆ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਵੀ ਕੁਝ ਕਰ ਲਾਂਗਾ। ਬਿਲਕੁਲ, ਅਬ ਆਪ ਸਭ ਕਾ ਉਸ ਕੇ ਖਿਲਾਫ ਜਹਾਦ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਹਾਂ, ਹੁਣ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਤੋਂ ਜਹਾਦ ਦਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਫਿਕਰ ਹੀ ਨਾ ਕਰੋ, ਬਸ ਸਾਡਾ ਮਰਨਾ ਤੇ ਮਰ ਲਓਗੇ। ਓਏ ਓਏ ਓਏ, ਇਹਦੇ ਜਹਾਦ ਵਾਲੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ? ਬਸ ਓਏ ਓਏ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫਤਵਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਫਿਰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ। ਓਏ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਆ ਹਾਸਲ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਮਸਲੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਚੜ ਜਹਾਦ ਦਾ ਫਤਵਾ ਦੇ ਸਕਣ। ਹਾਂਜੀ, ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਸਮਝ ਗਏ ਹਾਂ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ ਸਾਡਾ ਸ਼ਰੇ ਮਸਲਾ ਵੇ, ਉਹਨੇ ਮਜ਼ਬੀਲ ਵਾਦਾ ਚੋਰੀ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਬਸ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ, ਬਸ ਹੁਣ ਇਹ ਚੋਰ ਦੀ ਫੈਂਟੀ ਸ਼ਰਮ ਜੈਸ ਥੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਕਮਬਖਤ, ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਮੈਂ ਕਿਸੀ ਕਾ ਲਾਚਾ ਪਹਿਨ ਕੇ ਆ ਗਿਆ ਹੂੰ ਔਰ ਕਿਸੀ ਔਰ ਕੀ ਜੂਤੀ, ਅਗਰ ਉਸਕੋ ਪਤਾ ਚਲੇਗਾ ਤੋ ਵੋ ਕਹੇਗਾ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਜੂਤੀ ਚੋਰ ਹੈ। ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸਾਂ ਫਿਕਰ ਸਾਹਿਬ ਇਮਾਨ ਨਾਲ ਕੀਤੇ ਸੀ, ਅੱਲਾਹ ਪੁੱਛੀ ਉਹ ਕੋਲੋਂ। ਬਸ ਐਸਾ ਕਮ ਵਕਤ ਹੈ, ਜੇ ਦੇਖੋ ਕਿਆ ਮੇਰੀ ਹਾਲਤ ਕੀ ਹੈ। ਛੋੜੋ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ, ਤੂੰ ਸਮਝ ਕੱਪੜੇ ਬਦਲ ਗਿਨੋ, ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਲੀੜੇ ਬਦਲੋ ਜੀ। ਬਸ ਕਿਆਮਤ ਕੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਜੀ, ਹਮ ਇਨ ਚੋਰੋ ਕੇ ਮਸਜਿਦੋ ਤੱਕ ਹੱਥ ਪਹੁੰਚ ਗਏ। ਹਾਂ ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ, ਮੁੱਲਾ ਉਠਾਏ ਇਨਕੋ। ਯਾਰ ਹੁਣ ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈ? ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈ, ਬਸ ਚੋਰ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖੋ। ਅਏ ਚੋਰ ਕੋ ਸਾ ਪਿਛਨੇ ਸੋ ਕੀ ਮੈਂ? ਓਏ ਤਾਜ਼ਾ ਕੱਪੜਿਆਂ ਤੋਂ ਹਾਂ ਉਹ ਕੀ ਮੈਂ? ਓਏ ਹੁਣ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਵਾਰਦਾਤ ਪਾਏਗਾ ਉਹ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕੱਪੜੇ 'ਚ ਪਾਏਗਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਉਸ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਬਸ ਤਾਂ ਫਿਰ ਐਸਾ ਕਰੀਏ, ਚੋਰ ਨੂੰ ਲੱਗੀ ਜੋ ਡਿੱਗੀ। ਬਸ ਨਹੀਂ, ਬਸ ਹੁਣ ਮਜ਼ਬੀ ਦੀ ਬਾਤ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦ ਮਸ਼ਕੂਕ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੇਣਾ, ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਉਹ ਪਕੜ ਗਏ। ਚਲੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨੇ ਆ, ਦੋ ਬੰਦੇ ਇੱਧਰ ਜਾਓ, ਦੋ ਬੰਦੇ ਇੱਧਰ ਜਾਣੇ। ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਣੇ ਆ, ਲੱਭਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਚੋਰ ਨੂੰ। ਤੂੰ ਇੱਡੇ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਆਵਾਂ, ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਇੱਡੇ। ਚਲੋ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਉੱਧਰ ਲੱਭਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਇੱਡੇ ਲੱਭ ਕੇ ਲਿਆਣਾ ਲੱਭ ਕੇ। ਲਾਜ਼ਮੀ ਸੋਸਾਇਟੀ।
कि नाम पर कितने और नंगे होते जाओगे? क्या हो गया कुल तुम्हें? तुम्हें क्या हो गया? तुम्हें नहीं पता कि मैं तुम्हारे साथ कैसे रह रही हूँ? तो मैं भी तुम्हारे साथ नहीं रह सकता हूँ। तो फिर ठीक है, मेरा भी यही ख्याल है। तो फिर ठीक है, ढंग का लिबास भी नहीं पहन सकता। मेरी कोई अपनी लाइफ ही नहीं। क्या बकवास करती रहती हो? मैं हर सांस तुम्हारी मर्जी से नहीं ले सकता। दो कोड़ियां दी थी मेरे बाप ने जहेज में। माँ बाप तक छोड़ दिए तुम्हारे लिए। 40 सूट लेके आई थी जहेज में। जिनमें से एक भी सूट तुम्हारा पूरा जिस्म भी नहीं ढांप सकता। तुम्हें तो सारा माशरा ही नंगा नजर आता है। और तुम अपनी सोसाइटी के नाम पर और नंगे होते जाओ। इस लिबास में भी तुम। ये लिबास जिसे पहनकर मैं खुद को अपने माँ बाप के सामने नंगा महसूस करता हूँ, इस लिबास में मेरे माँ बाप के पेवंद लगे कपड़े और नुमाया हो जाते हैं। तुम्हें पता है तुम्हारी फर्जुदा बातों से मुझे कितनी शर्मिंदगी होती है? ये अंदाजा है तुम्हें? सच नंगा हो तो शर्मिंदगी है। वाह जी तुम बस करो। और खटो स्वाब।
ਇਸ ਵਾਰੀ ਤੇ ਮੌਲਵੀ ਹੋਰਾਂ ਸਾਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਜੇ ਅਗਲੀ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹਰਕਤ ਕੀਤੀ ਤੇ ਪੂਰੀ ਛਤਰੋ ਹੋਏਗੀ। ਭਾਈ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਰਵੋ, ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਸਮਝ। ਹਾਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਵਿੱਚ ਗਿਣੋ ਤੇ ਜੇ ਮੇਰਾ ਤੁਸੀਂ ਨਾਂ ਲੈ ਲਿਆ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਮੁਸਲਿਆਂ ਨੇ ਛਤਰੇ ਪਹੁੰਚਾ ਦੇਣਾ ਹੈ। मतलब असि हुण लिबास विच धोखा खाई जा रहे हैं, चोर है के अपना काम करी जा रहा है। नहीं तो की असि सारी उम्र इंज ही धोखे खांदे जावांगे। कोई ना कोई तो हल होना चाहिए। इस मसले के हल लई साडे सारयां दी सांझ बहुत जरूरी है। दुल्ला वाल चलो चलो यार मेनू ते नाल लवो। और तू साडे विच शामिल ही है। एक चोर जो है वो पुलिस वाले की वर्दी ले गया। कितने अफसोस की बात है ये है। और जब वो चोर जो है तुम्हारी वर्दी पहन के मुआशरे में घूमेगा तो मुआशरे का क्या हाल होगा? बहुत बुरा सर जी, पर यकीन करो माए कपड़े लाके पीली ना इंज करके टंगे सर जी। चोर का पुत्र चवट्टा मारिया मैंने नंगे कर दिया। ओए जो मुहाफिज अपना तहफुज नहीं कर सकता वो आम आदमी को क्या तहफुज देगा जी? ओए तुम कितने शर्म की बात है ये। जी सर। क्या जी जी लगाई हुई है? जी सर। ये कितने अफसोस की बात है। सर जी मैंने माफ कर दी। और ये क्या माफ करूं, ये माफ करने वाली बात है? सर जी तुसे यकीन करो बात मैं एक बारी फाड़ लूंगा फिर मैं छड़ांगा नहीं। ओए पहले इसका जाके पकड़ तो लो, अपनी हालत देखो जरा। जी सॉरी सर। सॉरी का बच्चा जी तो करता है तुम्हें हमेशा नौकरी से बाहर निकाल दिया जाए। जी सर जी मैंने माफ कर दिया सर जी। और ये माफ करने वाली बात नहीं है। जी सर। जाके उसका पता करो पहले जाके चोर का। जी सर। अरे तुमने जीत के अलावा भी कुछ सीखा है? नहीं सर। जी सर सीखा सर। क्या सीखा है? खेर बेटा सीखा है तुमने? जी सर। इसमें बदनामी किसकी है? आपकी सर। नहीं सर। ओए ओए मेरा दिल करता है ना तुम्हें सारी उम्र जो है ना बगैर वर्दी के हम लोग भी करते हैं। ना सर जी तुम लोग करियो जी गर्मियों में तक सारा हो वैसे सर्दी के कारण ऐसा सर। सर जी मुझे माफ कर दो मेरे छोटे छोटे बच्चे जी। तो मैं तुम्हारे बच्चों को आप गोद ले लूं? आप ऐसे चौबड़े मेरे बच्चों की मां ना बने सर। सर मेरे छोटे छोटे बच्चे मुझे माफ कर दो सर। यकीन करो मैं उन्हें फड़न का बंदोबस्त की खिलौता है। अच्छा हाँ जी क्या बंदोबस्त किया तुमने? मैं खलीफा दे हराम दे अंदर कैमरा लाई खलोता ही सर। फिर ते हर आने जाने वाले बंदे ते मेरी नजर आ। कुछ देखा तुमने? हाँ जी देखा सर। क्या उस हराम च सारे नंगे ने सर। तुम बकवास बड़े करते हो हैं। अरे तुमने चोर का पता किया? फिर कोई नहीं सर अर्ज की थी कोई नहीं किया सर। क्यों? वो सर मैं गलती हो गई सर। वो कैमरा पास कपड़े अंदर एसएचओ अंदर नहीं सर। वो मैं गलती ना सर कपड़े बाहर खड़े जिते माई कैमरा अंदर लाई खड़ोता सर। फिर हूं तुम फिक्र ना करो माई कैमरा अंदर कट के बाहर ला दे सर। फिर जब पकड़े जैसे सर। फिर चोर को देखा तुमने? नहीं सर मैं नहीं देखा। और कौन देखेगा चोर को? ओए दिल तो करता है तुम्हें बगैर नौकरी के निकाल दो तुम्हें नौकरी से। नहीं सर। जी सर जी जी सर लुथी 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 राइट सर वेरी सैड सर। ठीक है सर सर मैं अभी नाके पे बंदे भिजवा देता हूँ सर। राइट सर। तो सर जी तुसी तो बड़े परेशान हो। हाँ घरों टेलीफोन सी ओए डीएसपी साहब के भी कपड़े चोरी हो गए हैं। सर जी
ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਤੇ ਨੌਕਰੀ ਤੋਂ ਨਾ ਨਿਕਲ ਸਾਂ ਕਿਉਂ ਹੁਣ ਤੇ ਦੋਵੇਂ ਇਕੱਠੇ ਹੀ ਨਿਕਲ ਸਾਂ ਨਾ ਜੀ ਆ ਬਕਵਾਸ ਬੰਦ ਕਰੋ ਚਲੋ ਆਓ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਸੱਚ ਸੱਚ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਤੋਂ ਸੁਣ بدنام کرتے رہو گے ہیں
और तुम इस तरह से बचते रहोगे? मैं ना है, तू उस दिन मैंने जंगी की थी है। सारे रास्ता में कच्चा पाग ही गया, लोकी बेहतर कोई किरली जा रही तक। और तुमने क्या समझा था कि तुम इस मिनिस्टर के लिबास में होगे तो तुम्हारे अंदर का चोर छुप जाएगा? ओए लोका ने होने इन्ने धोखे खाते ने ते उन्होंने पहचान होती जा रही है कि इस लिबास के अंदर चोर भी है। तू लोका दे एतमाद दा चोर है, तू सारी नजरानी प्रकीना चोर है, तू सारी उम्मीदा दा चोर है। अरे देखते क्या हो, सहारे ने पहले लिबास आ जाता है। बहुत सफाई की लोड़ है भाई, थले एक और चोरी का लिबास, इतने बहुत ही कोई बड़ा तो पक्का चोर है। बड़ा पक्का चोर है भाई, बड़ा पक्का है। इवें तो खलीफे का हमाम बंद नहीं थी ना। क्यों भाई? मैं क्या समझे, ए मर्दी तेरे अंदर दे चोर को लुका गए थे। ओए तू की क्या के लोग धोखा खान के तेरे को इंसाफ नहीं आएंगे? ओए तू इस वर्दी दे ओले लोका ने धोखा करेगा? तू ही वर्दी दे काबिल ही करने पर दे दे चाहिए के मैं तेरे लाल ही दे वर्दी भी लाल ला तू कर नहीं करेंगे, ये तो सवालिया निशान है, तबसरा आप करें, हम नहीं बोले। अरे फिर भाग गया तुम्हारे हाथ से कमबख्ता। ओ बोली साहब, ओ सीपन तो जुरा गए तू पकड़ने वास्ते, ओ गए ये सब तुम्हारा हाँ? मिला चोर वाली साहब, चोर तो नहीं मिला पर तुसी मिल गए। अरे कमबख्तो फिर तुम्हारे हाथ से निकल गया वो? ओ ओ खलीफिया लास्ट और केरा लिबास च आ गए हो। ओ अंदरो कड़े कपड़े ने मनु की पता केड़ा ला गया लिबास? एक नया इसने मखमसा छोड़ दिया। अरे वो चोर को कैसे पहचानेंगे, वो माशरे में किस लिबास में बैठ रहा है? हम तो चोर और साथ ही पहचान भी मुक जाएगी। Like.